हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कोडिस्टार डीएक्स सिरप के बारे में। अगर आपको पुरानी से पुरानी खांसी रहती है, जैसे कि सूखी खांसी, मलगम वाली खांसी, काली खांसी, और आप खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं, आपका सांस जुड़ नहीं पाता है और आपको रात को नींद नहीं आती है खांसी के कारण, या आपका गले में दुखन रहती है खांसने के कारण, तो आप कोडिस्टार डीएक्स सिरप का यूज कर सकते हैं। अगर आप शुगर के पेशेंट हैं तब भी आप कोडिस्टार डीएक्स सिरप का यूज कर सकते हैं, क्योंकि यह शुगर फ्री सिरप आता है। अगर आप पुरानी से पुरानी खांसी से परेशान हैं तो एक बार कोडिस्टार डीएक्स सिरप का यूज ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।